कोई ऐसी चीज है जिसने लंग को नुकसान पहुंचा दिया है और लंग के अंदर से ब्लीडिंग होने लगी है, तो खांसी में खून खून आएगा। आएगा। दो हैं इंपॉर्टेंट, एक तो टीबी में भी ये खांसी में खून आता है, ब्रोंकिटिस, एस्परजिलोमा, दूसरे इन्फेक्शंस, और सबसे ड्रेडेड लंग कैंसर में भी खून आता है। मैं सिर्फ टेक्निकल डिटेल में तो हम नहीं जा सकते, ये जनरल पॉडकास्ट है, बट इतना कहूंगा कि एक बड़ी अनफॉर्चुनेट चीज हम देखते हैं कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है 30, 35, 40 साल का, उसको खांसी में खून आया और वो गया डॉक्टर के पास, तो ये प्रिज्यूम किया जाता है कि हमारे देश में जिसको भी खांसी में खून आया उसको टीबी है, और उसको बिना कुछ टेस्ट किए टीबी की दवा दे दी जाती है, जो कि कई बार गलत हो सकता है, क्योंकि टीबी की जगह एक्चुअली उसको लंग कैंसर या कोई ट्यूमर या दूसरी बीमारी हो सकती है। कई बार एक्सरे में भी गांठ देखी और टीबी बोली। हाँ, तो हर ब्लड इन कॉफ इज नॉट टीबी, हर पैच ऑन चेस्ट एक्सरे इज नॉट टीबी। आज की तारीख में टीबी की टेस्टिंग की फैसिलिटीज गवर्नमेंट ने जगह जगह दी है, तो अगर आपको टीबी सस्पेक्टेड है तो टीबी सेंटर पे जाइए, उसको चेक कराइए, स्पूटम टेस्ट कराइए, कंफर्म करके तब ट्रीटमेंट लीजिए। अगर कंफर्म नहीं हो रहा है, दैट मीन्स कुछ और है, तो फिर सीटी स्कैन या ब्रोंकोस्कोपी करा के सही डायग्नोसिस करिए। हमारे मेजॉरिटी ऑफ लंग कैंसर पेशेंट जो हम तक पहुंचते हैं, उसमें से कम 50-60% में उनको कुछ महीनों तक टीबी की दवा मिल चुकी होती है, और कईयों में तो इससे एक इनऑर्डिनेट डिले भी हो जाती है और एक अर्ली डिजीज लेट डिजीज में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है कि अगर आपको खांसी में खून आ रहा है, तो हर खांसी में खून टीबी नहीं है, उसको जांच करके कंफर्म करा के तब ही टीबी का इलाज लें। बिना कंफर्मेशन, बिना जांच के टीबी का दवा खाना आज की तारीख में रिकमेंडेड नहीं है।